अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 10 मुहर्रम है। कराची में मैं पाकिस्तान के शहर कराची और कराची के इलाके कोरंगी में हूँ। आज मार्केट बहुत ना होने के बराबर लगी है, बस कुछ मार्केट लगी है जिसकी हम वीडियो अपलोड करेंगे बना के। कोशिश करेंगे कि वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो, पर बहुत मुश्किल है ये होना। चलें शुरू करते हैं अपने काम को। भाई ये रिंग नेक का पेड़ है क्या? जी जी। क्या मांग रहे हैं इस पेड़ के? ये पट्ठे हैं, ये मैंने लिया था 6 महीने पहले। अभी इसके 7,000 रुपये मांग रहा हूँ, जितने में मैंने लिया था बच्चे। अच्छा, इसकी एज क्या होगी इस वक्त? सर ये 6 महीने के हैं। 6 महीने के हैं ये। अच्छा, आप अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर बताएंगे? जी, नाम मेरा आसिम है। 0315 12 78 231 ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। ये अभी तो ब्रीड नहीं करेंगे। ब्रीड कितने साल में करते हैं तकरीबन? ये तकरीबन 2-2.5 साल में ब्रीड पे आ जाते हैं। 1 साल उम्र है इनकी? जी जी। बस 1-1.5 साल लगेगा इनको ब्रीड। अगले सीज़न में करेंगे लगेगा। बाकी ये है 8-8 6-6 महीने के पट्ठे हैं। मेरे को ठीक से याद नहीं है, लॉकडाउन से बहुत पहले लिया था ये मैंने। चलो ठीक है। नाज़रीन को लेना चाहते हो इस नंबर पर रब्ता करके इनसे पैरोट्स की बात कर सकता है। ये देखें, ये चील आई हुई है बिकने के लिए इनके पास। चील है, चीली लग रही है। खैर अल्लाह पे तो जाने क्या है ये सेल होना है। क्या मांग रहे हो भाई इसके? 3500 रुपये। 3,500 रुपये मांग रहे हैं इसके। ये चील ही है? शिकरा है? शिकरा है भाई बोल रहे हैं ये। अब इसका तो हमको नहीं पता भाई शिकरा है क्या है, ये तो आप ही बताएंगे ये क्या है चीज़ें। अच्छा, उसके अलावा ये आपके पास लोटिनो ज़रा ऊपर करेंगे। इसकी क्या मांग रहे हैं भाई? ये लोटिनो का पेड़ है पूरा? ये लगा हुआ पेड़ है, अलग अलग है? अच्छा, इसके 2500 रुपये मांग रहे हैं। और कॉन्टैक्ट नंबर इनका कोई नहीं है, तो नीचे इस पर रब्ता कर सकते हैं। ये वॉलेट का, अच्छा ये वॉलेट का पेयर है। क्या प्राइस मांग रहे हैं भाई इसके? भाई ये इसके प्राइस 3500 रुपये मांग रहे हैं। 3500 रुपये। ये वॉलेट है? ये वॉलेट है, डबल फैक्टर वॉलेट है। डबल फैक्टर वॉलेट है, 3500 रुपये मांग रहे हैं। आपका नाम और कॉन्टैक्ट नंबर है कोई? अच्छा नहीं, नाम और कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है फ़िलहाल। ये देख लीजिए, पेड़ बहुत अच्छा लग रहा है, साफ़ सुथरा पेड़ है, बहुत खूबसूरत पेड़ है नाज़रीन। जी नाज़रीन, ये कुछ फैंसी कबूतर आए हुए थे तो मैंने कहा चलें इसके बारे में मालूम करें। ये देखने में नकाब, वो कह रहे हैं नकाब पोश। अच्छा, एक तरफ नकाब पोश भी लग रहा है। बहुत ब्यूटीफुल पेड़ है ये, बल्कि एक इसमें जो पीस है वो बहुत अच्छा है, और एक तरफ वो लका भी लग रहा है। पर जो भी है बहुत खूबसूरत है, तो मैंने कहा ज़रा सा लेके आपको दिखाएं। इनकी क्या प्राइस मांग रहे हैं भाई? 1500 रुपये। 1500 पेयर के मांग रहे हैं? पेयर के 1500 रुपये मांग रहे हैं? हाँ, 1500 रुपये पेयर के मांग रहे हैं। और ये बहुत ही, आपका नाम और कॉन्टैक्ट नंबर है कोई? जी बोले। वकास अहमद 0333 22 11 868। नाज़रीन का कोई लेना चाहे तो इस नंबर पर रब्ता करके इनसे ले सकता है। मैं ज़रा इसको दोबारा से दिखा दूँ एक दफ़ा, देखें। बहुत खूबसूरत कबूतर है ये, वाकई में बहुत क्यूट है। चलें, ये कॉकटेल का पेयर है भाई पूरा? ये पेयर है। क्या मांग रहे हैं इसके? 3,000 रुपये। आगे रखिए ज़रा सा आगे। ये नाज़रीन कॉकटेल का पेयर है, 3,000 रुपये मांग रहे हैं। लग पेयर ही रहा है, ये बिल्कुल तैयार है। ब्रीडर है? आपका कॉन्टैक्ट नंबर है कोई? नहीं है। आपका नाम? मोहम्मद अली साहब हैं ये। कॉन्टैक्ट नंबर इनका कोई नहीं है। ये कॉकटेल का पेयर है, देखने में बहुत खूबसूरत है, बोलें ब्रीडर भी है। खैर तो बात है, साफ़ सुथरा पेयर है, इसमें कोई शक नहीं है। आगे अल्लाह जाने। कॉन्टैक्ट नंबर इनका कोई नहीं है, कोई आके रब्ता करना चाहे तो इनसे कर सकता है। ये कौन सा दखनी तीतर है? हाँ नाज़रीन दखनी तीतर। क्या कितने का जोड़ा है भाई ये? 4,500 रुपये का जोड़ा है इसका। बड़े हैं बच्चे हैं ये? क्या हैं? जो पट्टे हैं। पट्टे हैं। ये काला तीतर है, फिर 7,000 रुपये मांग रहे हैं। कि ये छोटा है बड़ा है बच्चा है क्या है ये? पट्टा है भी। कितने दिन का होगा ये अंदाज़न? 7 महीने का। 7 महीने का 7,000। अगर कोई इसके बोले कि भाई 3,500 देने, दे दोगे? नहीं दोगे? अच्छा, ये बजरी के हैं कुछ पेयर जो सेल करने के, बड़े खूबसूरत से साफ़ सुथरे से बच्चे हैं। ये पट्टे हैं बाबा? बड़े। अच्छा, पट्टे मिक्स है। आप इसके क्या प्राइस मांग रहे हैं? मैं इसके 450 रुपये मांग रहा हूँ। 450 रुपये पेयर के मांग रहे हैं? 450। आप अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर बता दें। नाम है नदीम फारूक और 0344 219 8859। नाज़रीन को लेना चाहिए इस नंबर पर रब्ता करके ले सकता है। अच्छा, ये कौन से हैं पेयर? ये आप खरीदारी कर रहे हैं? ये बिल पर स्नाटा है जी हाँ, खरीदारी कर रहा हूँ। 1600 रुपये। 1600 रुपये। अच्छा, ये बिल पर स्नाटे के पेयर। और ये बजरी का हिसाब ले रहे हैं? 400 रुपये बड़ा और पट्टा 300 रुपये।
आज थोड़ा रेट कम है क्या आज मार्केट क्या से? जी हाँ, आज मार्केट है नहीं है ना, एक हफ्ते रोकना पड़ेगा, माल ख़राब भी होता है इसलिए नहीं खरीद नहीं पाते। अच्छा चलें, अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दें। अगर किसी कस्टमर को हमारे सब्सक्राइबर को सेल करना हुआ तो आपसे रब्ता कर लेंगे। ठीक है, हाँ आपको हर आइटम ही मिल जाएगा। सही है जी, ब्लू पसनाटा, वायलेट, पिस्टन ब्लू, कॉकटेल, जो आइटम चाहिए वो मिल जाएगा। मेरा खरीदते भी हैं, सेल भी करते हैं? जी मैं ख़रीदता भी हूँ, सेल भी करता हूँ। मेरा नंबर है 030127696867। नाम क्या है आपका? आसिफ। आसिफ नाज़रीन को लेना चाहते हैं इस नंबर पर रब्ता करके आसिफ भाई से ले सकता है। ये बहुत प्यारा पेयर है। इसके क्या मांग रहे हैं भाई? 500। 500 रुपये पेयर लगा हुआ ये? हाँ लगा हुआ प्यारे। अच्छा नाज़रीन, लगा हुआ बड़ा खूबसूरत सा येलो कलर का, घुमाना थोड़ा थोड़ा सा। हाँ ये पट्टे हैं, बड़े हैं ये? बड़े बड़े हैं ये। चलें, अच्छा पेयर लग रहा है। फ़िलहाल 500 रुपये मांग रहे हैं इसके। ये नाज़रीन आगे लगा का पेयर है। हमसे बहुत से बंदे जो व्हाट्सअप पे कमेंट्स करते थे और कहते थे कि भाई लगा का पेयर चाहिए। तो नाज़रीन ये लगा का पेयर शायद दिख नहीं रहा, एक मिनट, पता नहीं क्यों नहीं आ रहा ये शीके में। फ़िलहाल लगा का पेयर है और बहुत खूबसूरत लगा है, ये शायद दिख नहीं रहे, पता नहीं क्या वजह है। जो इसमें चीका भी वाइट है, ये भी बिल्कुल वाइट है, बड़े खूबसूरत लगा है, ये आ नहीं रहे इसमें। चलें, इसकी क्या प्राइस मांग रहे हैं भाई आप? 1600 रुपये सर। 1600 रुपये मांग रहे हैं। आपका नाम और कॉन्टैक्ट नंबर? मेरा नाम इमरान है। कॉन्टैक्ट नंबर है आपका कोई? जी व्हाट्सअप नंबर? हाँ जी बोले 0305 8759 628। अच्छा चल, कोशिश करते हैं हम आपको अंदर से भी दिखा सकेंगे। लेकिन नाज़रीन ये अंदर से दिखा रहे हैं, अगर आपको दिख रहे हैं तो ये असल में वाइट चीका है, बिल्कुल वाइट हैं। ये भी किसी तरह से दिखने का नाम नहीं आ रहा। ये अल्लाह पैसा जाने दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे, क्योंकि धूप में तो मोबाइल उसमें कैमरे में सही थी, पता नहीं चलता हमको। जी बिल्कुल देखें, ये हाथ में आ गए ये। अच्छा ये कौन कौन से पेयर हैं बताएंगे ज़रा? इसका ना TC भी है, फेलो है और बजरी है। अच्छा इनकी क्या प्राइस है भाई ज़रा? TCB का भाई जो PR है 2500 रुपये का है, और बजरी जो फीमेल है वो किंग साइज़ में है, तो यानी कि अंडर साइज़ में है, वो 1000 रुपये की है वो वाली फ़ीमेल। और बाकी फेलो का जो है पड़ा हुआ है इसके अंदर, उसमें 1200 का भी PR है। अच्छा TC भी अच्छा लग रहा है ये नाज़रीन, बहुत बेहतर है। आज मार्केट में लगी, बहुत कम लगी है, क्या वजह है? गर्मी है और मुहर्रम भी है, इस वजह से लगी नहीं है। इस वजह से मार्केट कम लगी है। चलिए आप अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर करें। मेरा नाम हमजा है और कॉन्टैक्ट नंबर 0311771499 कॉल लेना चाहते हो ना, इस नंबर पर रब्ता करके इनसे इनकी बर्ड्स की बात कर सकता है। ये कुछ रिंगनेक ये बोलता है भाई वाला रिंगनेक? दोनों तोते बोलते हैं। अच्छा इनकी प्राइस क्या है इस वाले के? इस वाले के 9000, इस वाले के? इसके 5000। ये नहीं बोलता? ये बोलता है, बच्चा है भी। 9000 वाला बोलता है सारा ये। अच्छा ये बड़ा है थोड़ा सा, बड़े साइज़ का है, 9000 रुपये मांग रहे हैं। इसके 5000 ये पट्टा है। चलें अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर बता दें। आसिफ नाम है मेरा, मोबाइल नंबर 03112569 नाज़रीन को लेना चाहिए इस नंबर पर रब्ता करके इनसे इन तोतों की बात कर सकता है। अच्छा ये सुरखाब है नाज़रीन, ये फ़ीमेल है ना? सुरखाब की फ़ीमेल है, ये मादी है सुरखाब की। और ये मेरे ख्याल से कभी पहले तो नहीं आया यहाँ पर सुरखाब, मेल कभी नहीं है, फ़ीमेल ये पहली दफ़ा ही आई है यहाँ पर। ये सुरखाब की क्या प्राइस है भाई इसके? इसके भाई 8000 मांग रहा हूँ। 8000 मांग रहे हैं, फ़ीमेल है सुरखाब की। ठीक है। और ये क्या चीज़ है इसका आपके पास? ये तीतर का बच्चा है नाज़रीन। और इसके क्या मांग रहे हैं? इसके मांगा 2000। इसके 2000 रुपये प्राइस मांग रहे हैं। सही है, ये तीतर का बच्चा है 2000। अच्छा क्या क्या प्राइस है इसके ये बताएं पहले। 2500 रुपये किसके? ये लवर्स के पेयर के? अच्छा ये ब्लैक मास्केट की फ़ीमेल है और ये ब्लू पसनाटा का मेल लग रहा है। और ये जो बजरी है इसकी क्या प्राइस है? ये दोनों नर है। दोनों अच्छा चले ना 2500 ना। मैंने बताया था मार्केट आपको लगी नहीं है, तो बहुत कम लोग आए हुए हैं। तो फिर अभी तकरीबन मुझे मार्केट में आए हुए तकरीबन 2.5 घंटे हो चुके हैं और मेरी वीडियो कंप्लीट नहीं हुई है। वजह यही है कि मेरा यही एक प्रोग्राम है कि मैं आपको किसी तरह से वीडियो मुकम्मल करके दूं, तो इस वजह से बहुत देर लग रही है वीडियो बनाने में। मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर मार्केट लगी होती तो हम आपको इंशाल्लाह लालुखेत की भी वीडियो दिखाते और कोरंगी की भी दिखाते, पर मैंने जो फ़ोन कॉल करके मालूम किया है ना लालुखेत मार्केट लगी है ना सदर मार्केट लगी है। तो टोटली आज कराची में तकरीबन मेरे जो हिसाब है मेरे हिसाब से सिर्फ कोरंगी मार्केट लगी है जिसको हम कवर कर रहे हैं। अच्छा नाज़रीन ये ब्लू पसनाटा का प्यारा है, बताइए 3500 रुपये मांग रहे थे इसके। कॉन्टैक्ट मोहम्मद अली नाम है इनका, कॉन्टैक्ट नंबर कोई नहीं है।
नाज़रीन, हमने बताया था 10 मुहर्रम की वजह से आज जो ना मार्केट बिल्कुल ना होने के बराबर लगी है, थोड़ी मार्केट लगी है, जिसकी वजह से हमने आपको पूरी कोशिश करी कि हम आपको वीडियो अच्छी तरह से कवरेज करके दें, पर बहुत देर लगी। तकरीबन 3.5 घंटे हो गए हमको मार्केट आए हुए और तकरीबन 3:30 बजे का ही टाइम हो रहा है इस वक्त, और हम अपनी वीडियो का अख्ताम कर रहे हैं। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय से हमको आगाह करें, बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी हर वीडियो अपलोड करने से नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अपने वीडियो का अख्ताम करते हैं। ज़िंदगी रहे तो फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। Number 1